गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके सामने क्रंच करने वाली हूँ रॉ मुल्तानी मिट्टी। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की रॉ मुल्तानी मिट्टी है। तो मैं इसका आपके सामने क्रंच करूँगी। इसका मैंने सोचा था कि मैं रोस्ट करूँगी, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल पाया। देखिए, मैं एक दो दिन में रोस्ट करके फिर इसका भी एक वीडियो बनाऊंगी और रिव्यू दूंगी कैसा लगता है। वैसे मैंने ट्राई कर रखा है। ये तो बहुत ज़्यादा चिपकती है, थोड़ा सा खा लोगे तो आप पूरा मुंह में चिपक जाएगा। लेकिन जो रोस्टेड वाली होती है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकती, उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है। लेकिन जो सौंधापन जो खाने में टेस्टी ये वाली लगती है ना, वो उतनी नहीं लगती है। उसका टेस्ट थोड़ा अजीब सा आता है, लेकिन हाँ बस चिपकती नहीं है, ये उसमें फ़ायदा है बस रोस्ट करने का। बाकी तो टेस्ट में और पानी डालने के बाद वेट करने के बाद जो ये रॉ मुल्तानी मिट्टी का टेस्ट आता है ना, जो अरोमा आता है वो उसमें नहीं आता। वो अलग ही तरीके की हो जाती है और इसकी बहुत सारी लेयर्स भी निकल जाती है। मुझे हल्का सा जुकाम हो रखा है तो प्लीज़ थोड़ा इग्नोर कीजिएगा। चलिए कल स्टार्ट करते हैं।